ओके, गुड इवनिंग एवरीवन। दिव्या मैम, कैन यू हियर मी? गुड इवनिंग सर. यस सर, आई कैन हियर यू. ओके, गुड इवनिंग मैम, यू कैन स्टार्ट मैम। श्योर सर. ओके, सो गुड इवनिंग एवरीवन. सो यस्टरडे वी टॉट अबाउट द बेसिक ग्रामर, और वी कैन से अबाउट द बेसिक थिंग्स ऑफ द इंग्लिश, राइट? एंड टुडे ऑल्सो वी विल गोइंग टू फॉलो द सेम प्रोसीजर, एंड वी विल गोइंग टू डिस्कस अबाउट द बेसिक थिंग्स. हाउ शुड वी स्टार्ट स्पीकिंग एंड हाउ कैन वी यूज हैव हैड हैज एम आर. ऑल राइट, आई मीन द बेसिक सिंपल इंग्लिश वी कैन यूज इन अ कन्वर्सेशन, बट वी शुड नो हाउ. हाउ कैन वी स्टार्ट द कॉन्वर्सेशन एंड हाउ कैन मेक इट द करेक्ट ग्रामर बाय स्पीकिंग इंग्लिश. ऑल राइट, सो जस्ट गिव मी अ सेकेंड एंड आई जस्ट शेयर द पीपीटी विद यू. All right, so I hope so the PPT is visible. Please answer me. PPT is visible or not? Yes or no? Can you please tell me this PPT is visible or not? All right, that means it's visible. Okay, fine. All right, so for today's class we will going to start with the motivational thought. Okay, and the thought is a little progress each day adds up to big results. Exactly, you know, from each and every day or from now onwards, if you will start working hard, if you will start working on your basic skills, right, to improve your, so that you can improve yourself, that will definitely add up a big result. Okay, without working hard you will never ever going to get the result. If you want the best and good result, so you have to put some effort. All right, so just promise with yourself from today's onward you will try to work hard. Just try to give yourself at least 10 or 15 minutes. As I told you yesterday also, we have three parameters. If you want to improve your English, you just need to practice by reading, by writing, by listening, or the fourth one is by speaking. Exactly. So whenever you read something, whenever you listen something, whenever you write something, so after that you need to practice by speaking. Without speaking, you will never ever able to learn the basics of the speaking, right? So you should know how to speak. And our main purpose, our main motto is to speak. Right? Because from this hospitality industry, no, so we can't, you know, get the progress, we can't get the success in our life, in our career. All right? So that is why from today's onward, just try to do something, some effort for yourself. Try to put some effort, all right, to get the progress, to get the best and good result in your career. Okay, moving forward. All right, so yes, again, I would like to discuss some vocabularies with you. So the first one is consider. Okay, the meaning is simple, deem to be. Whenever we want to consider something, suppose I have made a plan and before implementing the plan, I would like to consider. Maine koi plan banaya, but us plan ko implement karne se pehle main consider karungi. Main uske baare mein sochungi, main dhyan karungi kya wo plan accurate hai? Kya mujhe plan aage implement karna chahiye? That means consider karna, consideration karna. Got it? The next is accord. Concurrence of opinion. ठीक है, किसी opinion पे हम समझौता करते हैं, हम agree करते हैं, समझौता करते हैं कि okay fine, I accord or I accord your opinion.
Okay, the next is evident. As you know, what is the meaning of evident? Basically in every day-to-day conversation, we use this word. Okay, so hum bolte hai na ki, main ye evident hai ya main evidently ye kar raha hun, theek hai? Kisi cheez ko prakat karna, zahir karna, clear karna, that is called evident. Clearly revealed to the mind or the senses or judgment. Okay, you want to show your judgment. Aap kisi cheez pe apna judgment show kar rahe ho, but without any evidence. Without any evidence, we cannot prove something. If you want to prove something, okay, maan lo aap kuch keh rahe hain, but you don't have any evidence. You don't have any proof. Right? So aap kaise bol sakte ho ki, okay, fine. I'm saying this thing and this is correct. But without any proof, you cannot prove it that it is correct. Okay, so that is called evident. The next is intend. Okay, it actually happens in our day-to-day life. Hum intentionally ya bina intentionally hum kuch kaam karte hain. Okay, for an example, I have done a mistake. Theek hai, mujhse galti ho gayi. So, but wo maine intentionally nahi kiya. So I will say, okay, I didn't do it intentionally. मैंने ये इंटेंशनली नहीं किया, बट आप जो विद इंटेंशन से करते हो, डेट इज कॉल्ड इंटेंशन. आई हैव डन दिस इंटेंशनली. ओके, आई वॉन्ट टू से आई हैव डन इट इंटेंशनली. ठीक है, मैंने पूरे इरादे के साथ ये किया है. आई हैव डन दिस वर्क विद इंटेंशनली. मैंने पूरे इरादे से इंटेंशनली ये किया है. ओके, so have in mind as a purpose, purposely, janbujhkar, soch samajh ke aap jo kaam karte ho, that is called intention, intent. The last one is concern. Whenever we want to show the concern for someone, that is called concern. Wo concern kuch bhi ho sakta hai. Aap kisi cheez ke liye concern show kar rahe hain, aap kisi person ke liye concern show kar rahe hain. बहुत ज्यादा, यू नो, हम किसी के बारे में बहुत ज्यादा सोचते हैं. एंड दैट सपोज आई हैव अ कंसर्न फॉर यू, आई थिंक अबाउट यू. ओके, सपोज आई वांट टू से आई हैव अ कंसर्न फॉर यू, मैं आपके बारे में सोचती हूँ. डेफिनेटली, है ना, मैं आपके बारे में सोचती हूँ. मैं सोचती हूँ कि मैं किस तरह से बच्चों के लिए कुछ नया करूं, ताकि जो मेरे स्टूडेंट्स है वो आगे अपने करियर में कुछ अच्छा कर सके. दैट मीन्स वॉट, आई एम थिंकिंग अबाउट यू. Right? I'm thinking about you. I have a concern for you so that you can get progress in your future. Something that interests you because it is important. Exactly. Aap mere liye important hai. That is why I'm taking time to think about you. I'm taking you into my consideration. I'm getting the concern for you because you are important for me. That is called concern. All right, so I just want to do the recap. Okay, जो हमने कल पढ़ा था उसके बारे में हम पढ़ेंगे. Fine. So I have planned this thing कि हम लोग क्या करेंगे, because the my main purpose is that कि मैं आपको grammar नहीं पढ़ाना चाहती हूँ. Got it? मैं आपको grammar नहीं पढ़ाना चाहती, बहुत ही basic simple grammar पढ़ाना चाहती हूँ. क्यों? क्योंकि आप लोग किसी exams की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, राइट? आपको अपने करियर में, आपको, हम जिस इंडस्ट्री में है वहां पे आप चाहते हो कि आप किसी अच्छी पोजीशन पे काम करो, राइट? तो उसके लिए हमें वोकल होना बहुत जरूरी है, हमारी स्पीकिंग स्किल्स अच्छी होना बहुत जरूरी है, राइट? वहां पे कोई आपके पास, क्या कोई गेस्ट आपके पास आके बोलेगा कि कुड यू प्लीज राइट दिस एप्लीकेशन फॉर मी, और यू कुड यू प्लीज राइट दिस लेटर फॉर मी? नहीं, कभी कभार शायद आपको ये काम करना पड़ेगा, बट आपकी डे टू डे जो वहां पे कॉन्वर्सेशन होगी गेस्ट के साथ, वो बाय स्पीकिंग होगी, ना कि आपको किसी पेपर पे या किसी लेटर पे कुछ लिख के देना पड़ेगा. नहीं, आपको रोज बोलना है. ओके, सो मैं आपको सिखाऊंगी किस तरीके से हम एम का यूज करेंगे, किस तरीके से आर का यूज करेंगे, किस तरीके से वॉज का यूज करेंगे. ओके, जो हमारी बेसिक डे टू डे कॉन्वर्सेशन होती है उसमें हम अपने बारे में बात करते हैं, हम सेकंड पर्सन के बारे में बात करते हैं, हम थर्ड पर्सन के बारे में बात करते हैं, हम अपने आसपास की चीजों के बारे में बात करते हैं, राइट? तो इसीलिए हमें पता होना चाहिए किस तरीके से हम करेक्ट इंग्लिश बोल सकते हैं,
ओके सो लेट्स जस्ट बिगिन इट. हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था अबाउट एम. ओके फर्स्ट ऑफ ऑल ऑलवेज ट्राई टू प्रोनाउंस इट बाय सेइंग एम नॉट आई एम. ओके ट्राई टू प्रोनाउंस इट एम, इट्स नॉट आई एम. ऑलराइट सो एम हम बेसिकली क्या पर्पस होता है जब हम अपने कॉन्वर्सेशन में एम का एम से हम शुरुआत करते एक सेंटेंस क्रिएट करते हैं तो हम क्यों करते हैं. बेसिकली वी वॉन्ट टू इंट्रोड्यूस आर सेल्फ, वी वॉन्ट टू गिव एन इंट्रोडक्शन राइट एंड वी वॉन्ट टू डिस्क्राइब समथिंग अबाउट आर सेल्फ. हम अपने बारे में कुछ बता रहे हैं ठीक है. तो हम बोलेंगे सपोज आई वॉन्ट टू से आई एम स्मार्ट. मैं अपने बारे में बता रही हूँ, मैं किसी और के बारे में तो नहीं बता रही हूँ ना. आई एम स्मार्ट, आई एम अ स्टूडेंट, मैं एक स्टूडेंट हूँ. आई एम वेटिंग और आई एम गोइंग टू और गोना. फाइन मैं यहाँ पे सिर्फ अपने बारे में ही बात कर रही हूँ ठीक है. सो एक और चीज मैं आपको बता दू, जब भी हम बोलेंगे आई एम वेटिंग ठीक है, या बोल सकते हैं आई एम स्लीपिंग ठीक है, आई एम गोइंग, आई एम ईटिंग, तो जब भी किसी भी वर्ब के साथ आई एन जी आ जाए तो वर्ब का कौन सा फॉर्म होता है, वो वर्ब का फोर्थ फॉर्म होता है ठीक है. सो जो मेरे स्टूडेंट्स पुराने हैं, दोज हु हैव ऑलरेडी सीन माय यू नो प्रीवियस क्लासेस, so they might be know about it. I have already discussed about the verbs. So, but once again, I would like to discuss with you. Verb is, it's a kind of action. I have a slide on this. I just show you. Yes, here it is. Okay. So, we have these five types of verbs. All right. And what is verb? A word which describes the action or act. हम कोई भी काम करते हैं ठीक है, जिसको हम हिंदी में क्रिया बोलते हैं. हम जब भी कोई काम करते हैं ठीक है, उसको हम एक्शन बोलते हैं राइट. सपोज मैं बोलना चाहती हूँ आई एम डांसिंग, आई एम डांसिंग, मैं डांस कर रही हूँ, डेट मीन्स व्हाट, मैं कुछ कर रही हूँ. आई एम सिंगिंग, अगेन आई एम डूइंग समथिंग. आई एम ईटिंग, मैं क्या कर रही हूँ, मैं खा रही हूँ, आई एम ईटिंग समथिंग राइट. आई एम राइटिंग, मैं लिख रही हूँ. मतलब जब भी आप कुछ काम कर रहे हैं, कुछ एक्शन कर रहे हैं, डेट इज कॉल्ड वर्ब. गॉट इट. और वर्ब की कुछ फाइव फॉर्म्स होती हैं ठीक है. हम फर्स्ट फॉर्म में यूज करेंगे, जस्ट सी दिस एग्जांपल, सी दिस एग्जांपल. हम फर्स्ट वर्ब में यूज करेंगे ईट, सेकंड वर्ब में यूज करेंगे एट, गॉट इट. थर्ड वर्ब में यूज करेंगे ईटिंग and fourth is eating, fifth is eats. Okay? So similarly, we will going to follow these rules. Simple, just see. Okay. All right. Okay, so suppose I want to say, so जब भी किसी भी verb में ing आ जाता है, इसका मतलब है कि the verb is already in a continue process. Means what? जो काम कर रही हूँ मैं वो अभी भी कंटिन्यू है. आई एम सेइंग आई एम वेटिंग, मैं वेट कर रही हूं. आई एम वेटिंग, मैं अभी भी वेट कर रही हूं. आई एम ईटिंग, मैं खा रही हूं, मैंने खाना बंद नहीं कर दिया है, मैं खा रही हूं. आई एम स्लीपिंग, दैट मींस व्हाट, आई एम स्टिल स्लीपिंग ठीक है. जो काम कंटिन्यू है ठीक है, अभी प्रेजेंट टेंस में जो काम कंटिन्यू है उसमें हम आई एन जी लगा देंगे. सिंपल, गॉट इट. हमेशा याद रखो, चाहे पास्ट टेंस हो, प्रेजेंट टेंस हो, फ्यूचर टेंस हो, आप कोई भी काम कर रहे हो वो कंटिन्यू है तो वर्ब में आई एन जी आ जाएगा. सिंपल. सपोज इफ आई टॉक अबाउट पास्ट टेंस, अच्छा आपको ये तो पता होगा व्हाट इज पास्ट, फ्यूचर एंड प्रेजेंट टेंस. अगर नहीं पता है मैं बता देती हूँ आपको. पास्ट टेंस इज व्हाट, the things already happened in the past ठीक है, जो past में हो चुका है. and present tense is जो अभी just हुआ है या हो रहा है. and future tense is जो होने वाला है. we are planning for the future, we are thinking about the future and we are talking about the future, जो होने वाला है या होगा but अभी तक हुआ नहीं है ठीक है. यही three tenses होते हैं राइट.
सो मैं अगर बताना चाहती हूँ कि पास्ट में मैंने किया, पास्ट में कुछ किया, ठीक है, और वो काम अभी भी कंटिन्यू है. सो आई विल से आई वॉज वेटिंग, मैं वेट कर रही थी. राइट, आई वॉज वेटिंग मतलब मैं उस टाइम वेट कर रही थी. बट हमें ये तो नहीं पता क्या मैंने वेट करना बंद कर दिया था फिर, क्या मैं चली गई थी. नहीं, आई वॉज वेटिंग, मैं वेट कर रही थी. गॉट इट? या आई वॉज स्लीपिंग, आई वॉज राइटिंग, आई वॉज ईटिंग, ठीक है, मैं पास्ट में कुछ कर रही थी. बट हमें ये नहीं पता कि वो काम हमने कंप्लीट किया था या नहीं किया था. डेट इज वाई आईएनजी आ जाएगा. फाइन, और प्रेजेंट टेंस में बोलेंगे हम आई एम वेटिंग, आई एम स्लीपिंग. ओके, और जो आई है वो कौन सा है? आई सब्जेक्ट है, ठीक है, यू भी सब्जेक्ट है, ही शी इट ये सब सब्जेक्ट है. हम बोल सकते हैं यू आर वेटिंग. अच्छा, ये तो आपको पता ही होगा, आई के साथ एम आता है, वॉज आता है, हैव आता है, हैड, हैज, राइट. और यू के साथ क्या आता है? आर, वर, हैव भी आता है, ठीक है. तो ये आपको अगर बेसिक चीजें पता है, नहीं पता है, सो जैसे स्लोली एंड ग्रेजुअली यू नो द क्लास विल गो ऑन, आई विल गोइंग टू डिस्कस ऑल द थिंग्स विद यू. ओके, ऑलराइट. सो अगर यही फ्यूचर की हम बात करें तो मैं बोलूंगी आई विल बी वेटिंग फॉर यू, आई विल बी वेटिंग फॉर यू, मैं आपका वेट करूंगी, मैं आपका वेट करूंगी. गॉट इट? सो कोई भी काम जो ऑलरेडी कंटिन्यू है, कंप्लीट नहीं हुआ है, उसमें हम वर्ब के साथ आईएनजी लगाएंगे. गॉट इट? ऑल राइट. एंड द नेक्स्ट इज आई एम गोइंग टू गोनम प्लस वर्ब वन. ओके, मैंने लास्ट प्रीवियस क्लास में ही पढ़ाया था कि यू नो इन टूडेज जनरेशन वी आर एक्चुअली यूजिंग गोना. ओके, हम गोइंग टू की जगह हमने एक शॉर्ट फॉर्म यूज किया है गोना, राइट. तो हम उसके साथ कौन सा वर्ब यूज करेंगे? वर्ब फर्स्ट यूज करेंगे. लेट्स सी. ऑल राइट, सो यस्टरडे वी टॉक्ड अबाउट आई एम एंड टुडे वी विल गोइंग टू टॉक अबाउट आई हैव, राइट. मैं हर एक क्लास में आपके साथ डिस्कस करूंगी हम कैसे एम का यूज करेंगे, हैव का यूज करेंगे, हैड का यूज करेंगे, हैज, ओके, आर, इज, राइट. जितने भी ये हेल्पिंग वर्ब्स है, अच्छा मैं आपको बता दूं, ये जितने भी मैं जो डिस्कशन कर रही हूँ ये हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, ठीक है. ये हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, तो हम इनका यूज कैसे करेंगे वही मैं आपको बताऊंगी, राइट. एंड द नेक्स्ट इज हैव. हमने कल बात की थी एम के बारे में, और हम एम का यूज करते हैं जब हमें अपने बारे में बताना होता है, राइट. हमें कुछ अपने बारे में डिस्क्राइब करना होता है तो हम एम का यूज करते हैं. गॉट इट? अब हम हैव का यूज कैसे करते हैं, राइट. अभी हमें समझना होगा कि हम हैव का यूज कैसे करते हैं. ओके, सो द बेसिकली इज व्हाट, हम हैव का यूज तब यूज करते हैं जब हमें पोजीशन दिखाना होता है, ठीक है. पोजीशन मीन्स व्हाट? राइट, हम अधिकार दिखाते हैं. फॉर एन एग्जाम्पल, आई हैव अ हाउस, मैंने कहा मेरे पास घर है. आई हैव अ हाउस, मेरे पास घर है, मतलब मैं उस जो हाउस है उस पे अपना अधिकार शो कर रही हूँ, मैं अपने राइट शो कर रही हूँ कि हाँ मेरे पास घर है, ये मेरा घर है. गॉट इट? सो जो पोजीशन, जो अधिकार आप शो कर रहे हो, वहां पे हम हैव का यूज करते हैं, और साथ में आएगा वर्ब की थर्ड फॉर्म साथ में आएगी इसकी. गॉट इट? ओके, फॉर एन एग्जाम्पल, हम जैसे प्रीवियस क्लास में पढ़ रहे थे कि आई एम अ टीचर, मैं बोल रही हूँ कि आई एम अ टीचर, मैं बता रही हूँ कि आई एम अ टीचर. ओके, बट अब मुझे ये बताना है कि आई हैव अ टीचर, आई हैव अ टीचर. अगर मैं बोलूं कि मैं टीचर हूं तो मैं बोलूंगी आई एम अ टीचर, बट अगर मुझे ये बताना आई हैव अ टीचर तो मुझे बोलना होगा यस आई आई हैव अ टीचर, मेरे पास टीचर है, आई हैव अ टीचर, राइट.
उसके बाद है आई हैव टॉट, मैंने आपको पढ़ाया. आई हैव टॉट, मैंने जस्ट अभी आपको पढ़ाया. गॉट इट? टॉट यहाँ पे क्या है? टॉट वर्ब की थर्ड फॉर्म है. टॉट वर्ब की थर्ड फॉर्म, आई हैव टॉट. ओके, नेक्स्ट इज आई हैव प्लस नाउन. अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि नाउन क्या होता है. सो नाउन इज बेसिकली व्हाट? द नेम ऑफ द थिंग्स. ओके, सपोज वी हैव नेम्ड द थिंग्स. ठीक है, अगर किसी पर्सन का नाम है उसको भी नाउन बोलेंगे. किसी आर्टिकल, कोई चीज है उसका भी नाम है तो हम उसको भी नाउन बोलेंगे. द नेम ऑफ द प्लेसेस, द नेम ऑफ द थिंग्स, द नेम ऑफ द पर्सन्स आर कॉल्ड नाउन. उसको नाउन बोलते हैं. तो जब भी आई हैव के साथ नाउन आता है, ठीक है, आई हैव के साथ हमेशा नाउन आता है या फिर वर्ब आ जाएगा. गॉट इट? सो बाय यूजिंग द वर्ड्स आई हैव, यू आर इन्फॉर्मिंग समवन और समथिंग यू हैव पोजेशन ऑफ और हैव एक्वायर्ड. राइट, जैसे मैंने बोला, हम आई हैव यूज करके शो करते हैं कि मेरे पास ये अथॉरिटी है या ये मेरे राइट्स हैं या मेरा अधिकार है इस चीज पर. आई हैव अ कार, आई हैव अ बाइक, आई हैव अ बाइसाइकिल, आई हैव अ व्हीकल. एग्जैक्टली, मैं अपना अधिकार शो कर रही हूं. आई हैव दिस, ये मेरी चीज है. ऑलराइट, सो वी विल गोइंग टू सी द एग्जांपल्स. ओके, द फर्स्ट एग्जांपल इज सपोज आई वांट टू से मेरे पास बाइक है, मेरे पास बाइक है. सो आई विल से आई हैव अ बाइक. ठीक है. अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि हिंदी में लिखा है मेरे पास बाइक है, सो हमने इंग्लिश में आई हैव अ बाइक क्यों लिखा है? बाइक से पहले ए क्यों आएगा? राइट, क्योंकि हमने तो हिंदी में ऐसा कुछ लिखा नहीं है कि मेरे पास एक बाइक है. नहीं, इट्स अंडरस्टूड. अगर हिंदी में हम ये बोल रहे हैं मेरे पास बाइक है, सो इट्स अंडरस्टूड बाइक से पहले आर्टिकल आएगा. आई हैव अ बाइक. ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे सिर्फ एक बाइक की बात कर रहे हैं और हमें नहीं पता वो कौन सी बाइक है. ठीक है, मैं आपको साथ ही साथ ये भी बताते चलूं कि जब हम किसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं और हमें नहीं पता कि वो कौन सी चीज है, हमें यहाँ पे नहीं पता कौन सी बाइक. क्या हमें बाइक का नाम पता है? क्या हमें बाइक का नंबर पता है? गॉट इट? हमें नहीं पता बाइक किस कलर की है, बाइक कौन सी है, हमें नहीं पता. सो वी आर टॉकिंग अबाउट यू नो एनी रेंडम बाइक. ठीक है, जितनी भी बाइक है सब में से किसी एक बाइक की बात कर रहे हैं जिसको हम नहीं जानते, इसीलिए यहाँ पे अ का यूज होगा. और अगर हम किसी पर्टिकुलर बाइक के बारे में बात कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर चीज के बारे में बात कर रहे हैं जिसको हम जानते हैं, वहां पे द का यूज होगा. सिंपल, गॉट इट? तो हम यहाँ पे एक बाइक के बारे में बात कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे अ का यूज होगा. सो वी विल गोइंग टू से आई हैव अ बाइक, मेरे पास बाइक है, आई हैव अ बाइक. ओके, नेक्स्ट इज मेरे पास एक अच्छी कार है. यहाँ पे हमने मेंशन किया हुआ है कि मेरे पास एक अच्छी बाइक है, मेरे पास एक अच्छी बाइक है, सॉरी, मेरे पास एक अच्छी कार है. सो वी विल गोइंग टू से आई हैव अ नाइस कार, आई हैव अ नाइस कार. ऑलराइट, नेक्स्ट इज मेरे पास एक घर है, आई हैव अ हाउस. सिंपल, मेरे पास एक घर है, आई हैव अ हाउस. नेक्स्ट इज मेरे पास एक कंप्यूटर है, मेरे पास एक कंप्यूटर है. सो वी विल गोइंग टू से आई हैव अ कंप्यूटर, आई हैव अ कंप्यूटर. ऑलराइट, मेरे पास एक कंप्यूटर है, आई हैव अ कंप्यूटर. अगेन हियर, मेरे पास एक कंप्यूटर है, सो यहाँ पे आएगा आई हैव अ कंप्यूटर. बट अगर यहाँ पे ये एक नहीं होता तो भी इट्स अंडरस्टूड कि कंप्यूटर से पहले अ आएगा. जैसे मैंने आपको बताया, वी आर टॉकिंग अबाउट एनी रेंडम कंप्यूटर,
we don't know which type of computer we are talking about. Right? So that is why we will use a. Okay? Next is, mujhe sir dard hai. Now, I want to say, mujhe sir dard hai. ठीक है, अब मैं यहाँ पे बता रही हूँ कि मुझे कुछ प्रॉब्लम है, ना कि कोई चीज मेरे पास है. ठीक है, तो मैं बोलूंगी आई हैव अ हेडेक. आई हैव अ हेडेक. ठीक है, या इंस्टेड ऑफ सेइंग दिस यू कैन से, अगर आपको दांत में दर्द है आप बोलोगे आई हैव अ टूथएक. आई हैव अ टूथएक. ओके, और अगर आपके पेट में दर्द है यू विल से आई हैव अ स्टमक एक. गॉट इट? दांत में दर्द है तो हैव अ टूथ एक, पेट में दर्द है स्टमक एक. ठीक है, सो आपको सिमिलरली आपको पता होना चाहिए हाउ डू वी कॉल इट सिर दर्द है, हाउ डू वी कॉल इट अगर आपके पेट में दर्द है, हाउ डू वी कॉल इट अगर आपके दांत में दर्द है. सो यू शुड नो इट वेरी वेल. आपको पता होना चाहिए हिंदी में आप जो बोल रहे हो उसको, उन वर्ड्स को आप इंग्लिश में क्या बोलोगे. ओके, आई एम हैविंग हेडेक. आपको मैं बता दूं, आई एम हैविंग हेडेक जो बोलते हैं इट्स अ ग्रामेटिकली यू नो रॉन्ग सेंटेंस. ये थोड़ा गलत सेंटेंस है, ग्रामेटिकली गलत है, अदरवाइज यू कैन स्पीक इट, देर इज नो प्रॉब्लम. बट इफ यू वॉन्ट टू स्पीक द करेक्ट इंग्लिश देन यू शुड नो इट. ठीक है, नेक्स्ट इज, ओके नाउ We will going to discuss, अगर हम I have के साथ verb की third form use कर रहे हैं तो, got it? By adding a past participle, you are informing someone of a past or complete action done by you. Okay, let's see. ठीक है, आपने I have के साथ जो verb की third form अगर add कर रहे हो, इसका मतलब ये है कि just अभी आपने कुछ काम किया है. ठीक है, यहाँ पे हम हैव लगा रहे हैं, डेट मीन्स व्हाट, हम प्रेजेंट टेंस की बात कर रहे हैं. अच्छा, अगर यही हम पास्ट टेंस की बात करें तो, अगर अभी हम प्रेजेंट टेंस की बात कर रहे हैं तो हम आई हैव बोलेंगे. ठीक है, सपोज आई हैव डन इट, मैंने अभी कोई काम किया, जस्ट आई विल से आई हैव डन इट. बट अगर मैंने ये पास्ट टेंस में किया होता तो मैं क्या बोलूंगी, आई डिड इट. राइट, आई डिड इट. ओके, सो आपको ये पता होना चाहिए कि पास्ट टेंस में कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगेगा, प्रेजेंट टेंस में क्या लगेगा. ठीक है, और प्रेजेंट टेंस में बोलेंगे हम आई विल डू इट, आई विल डू इट. ठीक है, मैं ये करूंगी. बट अभी हम हैव की बात कर रहे हैं, डेट मीन्स व्हाट, हमने प्रेजेंट टेंस में जस्ट अभी कुछ काम किया है. ठीक है, बट डोंट वरी, मैं स्लोली एंड ग्रेजुअली आपको बताती चलूंगी, समझाती चलूंगी कि हम कब डिड का यूज करेंगे, हैड का यूज करेंगे और हैज का यूज करेंगे. ठीक है, बट हैव, हैज, ये सारे प्रेजेंट टेंस के हेल्पिंग वर्ब्स हैं. ऑलराइट, नेक्स्ट इज, मैंने यह किया है, मैंने यह किया है. आई हैव डन इट, जस्ट मैंने अभी ये किया. ठीक है, मैंने ये प्रेजेंट टेंस में ही, मतलब अभी इसी टाइम पे ही किया है ये, इसका कोई पास्ट और फ्यूचर से लेना देना नहीं है. ठीक है, सो मैंने बोला मैंने यह किया है, आई हैव डन इट, आई हैव डन इट राइट नाउ, आई हैव डन इट. ओके, डन, जस्ट सी, डन इज व्हाट, ये वर्ब की, डन है ये वर्ब की कौन सी फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है. ठीक है, आई हैव डन इट ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, आई हैव डन इट. सो यू शुड नो इट वेरी वेल कि आप जो वर्ब की थर्ड फॉर्म्स हैं तो उन वर्ड्स को कैसे बोलेंगे. ठीक है, मैं एग्जांपल्स आपको बताती हूँ, आई हैव ईटन, आई हैव डन, आई हैव रिटन, आई हैव सीन हिम. ओके, और यू कैन से आई हैव संग, और यू कैन से आई हैव ड्रंक. ठीक है, सो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि वर्ब की थर्ड फॉर्म में जो वर्ड्स हैं उनको हम कैसे बोलेंगे, क्या बोलते हैं उन्हें हम, ये आपको पता होना चाहिए. और ये आपको प्रैक्टिस के साथ ही आएगा, यू डोंट हैव टू मग अप ईच एंड एवरीथिंग. आपको रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है, आपको किसकी जरूरत है, प्रैक्टिस की जरूरत है.
गॉट इट. जैसे मैंने आपको बताया आई हैव डन इट, अब आपको समझ में आ गया कि ओके फाइन, मैंने अगर जस्ट अभी कोई काम किया सो आई विल से आई हैव डन इट. नेक्स्ट इज मैंने उसके बारे में पहले सुना है. नाउ आई वॉन्ट टू से इट, मैंने उसके बारे में पहले सुना है, मैंने पहले उसके बारे में कुछ सुना है. सो आई विल से आई हैव हर्ड अबाउट हिम बिफोर. आई हैव हर्ड अबाउट हिम बिफोर, मैंने उसके बारे में सुन रखा है पहले ही, इसीलिए मैं बोलूंगी आई हैव हर्ड अबाउट हिम बिफोर. अगेन वेयर इज द वर्ब, टेल मी क्विकली वेयर इज द वर्ब हियर, वेयर इज द वर्ब. अच्छा कैन समबडी प्लीज टेल मी वेयर इज द सब्जेक्ट ओवर हियर. आपको पता है सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, और वर्ब तो मैंने बता ही दिया आपको. सो ओके लेट मी टेल यू, व्हेनेवर वी ट्राई टू यू नो क्रिएट द स्ट्रक्चर, व्हेनेवर वी ट्राई टू क्रिएट द सेंटेंस, वी एक्चुअली रिक्वायर थ्री एस्पेक्ट्स. ठीक है, हमें तीन चीजों की जरूरत पड़ती है. द फर्स्ट वन इज सब्जेक्ट, गॉट इट, सब्जेक्ट वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. फाइन, वी एक्चुअली रिक्वायर दीज थ्री एस्पेक्ट्स, हम इनके बिना कोई भी सेंटेंस क्रिएट कर ही नहीं सकते हैं. ठीक है, हमें सब्जेक्ट चाहिए प्लस वर्ब चाहिए प्लस ऑब्जेक्ट चाहिए. सब्जेक्ट वो होता है जो काम को करता है, गेटिंग अ पॉइंट, सब्जेक्ट वो होता है जो काम को करता है, और वर्ब वो होता है जो काम होता है. वर्ब इज व्हाट, द वर्ब इटसेल्फ. ठीक है, जो काम होता है, जो काम हम कर रहे हैं उसको हम वर्ब बोलते हैं. एंड ऑब्जेक्ट इज वर्ब, जिसके ऊपर काम किया जाता है, जिसके ऊपर काम किया जाता है. गॉट इट, तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, आई इज द सब्जेक्ट. अच्छा और क्या क्या सब्जेक्ट होता है, आई इज द सब्जेक्ट, ओके, एंड यू इज ऑल्सो द सब्जेक्ट, ओके, एंड वॉट एल्स, He is also the subject. She is also the subject. Okay? And it is also the subject. It is also the subject. Got it? So, जो first persons होते हैं, ठीक है, first, second person जो होते हैं, ठीक है, वो हमेशा subject होते हैं. और verb जैसे मैंने आपको बताया जो action होता है. Object कौन होता है? ऑब्जेक्ट जिसके ऊपर काम किया जाता है. ठीक है, जिसके ऊपर काम किया जाता है, जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल आई जस्ट टेल यू, दे दे, ऑलराइट, और ऑब्जेक्ट हो सकता है हिम, ओके, हर, गॉट इट. ये सब ऑब्जेक्ट होते, इनके ऊपर काम किया जा रहा है. सॉरी दे नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा देम. ठीक है, देम, हिम, हर, जिनके ऊपर काम किया जाता है उनको हम ऑब्जेक्ट बोलते हैं. गॉट इट, तो यहाँ पे जो आई है, आई इज द सब्जेक्ट, हैव हेल्पिंग वर्ब है, हर्ड क्या है, हर्ड वर्ब है. ठीक है, जो एक्शन मैंने सुना, मैंने पहले सुन रखा है उसके बारे में, ठीक है, तो इसीलिए ये हर्ड आएगा यहाँ पे. ठीक है, अबाउट हिम, हिम क्या है, ऑब्जेक्ट है, एंड बिफोर, गॉट इट. नेक्स्ट इज मैंने सच बोला है, मैंने सच बोला है. नाउ आई वॉन्ट टू से मैंने सच बोला है. ठीक है, मैं किसी को बता रही हूं कि आई हैव टोल्ड द ट्रूथ, यू कैन से आई हैव स्पोकन द ट्रूथ, और इधर यू कैन से आई हैव टोल्ड द ट्रूथ. ठीक है, सो हियर आई इज व्हाट, सब्जेक्ट हैव हेल्पिंग वर्ब है, स्पोकन क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, स्पोकन, आई हैव स्पोकन द ट्रूथ, ट्रूथ क्या है, सच, आई हैव spoken the truth. ठीक है, अच्छा now you must be thinking that why we have used the over here before the truth.
ठीक है, हमने टुक से पहले द क्यों यूज किया, यहाँ अ भी आ सकता था, एन भी आ सकता था, जो द है वो द आर्टिकल यहाँ पे क्यों आएगा? द रीजन इज दैट कोई भी ऐसी चीज जो सच है, जो यूनिवर्सल ट्रुथ है, जिसको हम बदल नहीं सकते, सो यहाँ तो ट्रुथ इटसेल्फ है, इसीलिए इससे पहले द आएगा, इससे पहले द आएगा. ओके, नेक्स्ट इज, मैं उसका नाम भूल गया हूं, मैं उसका नाम भूल गया हूं. ठीक है, मैं किसी का नाम याद करने की कोशिश कर रही हूं, सो आई विल से मैं उसका नाम भूल गया हूं. आई हैव फॉरगॉटन, आई हैव फॉरगॉटन हर और हिज नेम. आई हैव फॉरगॉटन हर और हिज नेम. ठीक है, मैं किसी का नाम याद करने की कोशिश कर रही हूँ, मुझे नहीं याद आ रहा है, तो मैंने बोला आई हैव फॉरगॉटन हर नेम. अगेन आई क्या है? सब्जेक्ट है. फॉरगॉटन क्या है? वर्ब का थर्ड फॉर्म है. राइट, फॉरगॉटन क्या है? वर्ब का थर्ड फॉर्म है हर नेम. ओके, हर क्या है यहाँ पे? हर है ऑब्जेक्ट. ठीक है, सब्जेक्ट, सो जस्ट सी, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, एक सेंटेंस क्रिएट हो गया. राइट, गॉट इट? सिंपल, अंडरस्टूड? सो इस तरीके से वी हैव टू क्रिएट द स्ट्रक्चर, वी हैव टू क्रिएट द स्ट्रक्चर ऑफ द सेंटेंस. इफ वी नो व्हाट इज सब्जेक्ट, इफ वी नो व्हाट इज वर्ब, इफ वी नो व्हाट इज ऑब्जेक्ट, देन ओनली वी कैन एबल टू क्रिएट द स्ट्रक्चर, अदरवाइज वी कांट. नेक्स्ट इज, मैंने वह किताब पढ़ ली है, मैंने वह किताब पढ़ ली है. नाउ आई एम सेइंग कि मैंने वो किताब पढ़ ली है. ठीक है, मैं पढ़ चुकी हूँ वो किताब, मैंने पढ़ ली है, और मैंने वो प्रेजेंट टाइम में ही पढ़ी है वो किताब. ठीक है, इसे पास्ट और फ्यूचर का कोई लेना देना नहीं है. सो आई विल से आई हैव रेड दैट बुक. ओके, मैं आपको बता दूं, जो रीड होता है, रीड सारे वर्ब्स की फॉर्म में सेम ही रहता है. ठीक है, जो रीड होता है, ये जो वर्ड है रीड, ठीक है, ये सारे वर्ब्स की फॉर्म में सेम होता है, बट हम इसको प्रोनाउंस अलग तरीके से करते हैं. हम बोलेंगे आई हैव रेड डेट बुक, आई हैव रेड डेट बुक. द स्पेलिंग शुड बी सेम. ठीक है, स्पेलिंग सेम रहेगी, बट वी विल प्रोनाउंस इट इन अ डिफरेंट वे. ओके, वी विल से आई हैव रेड डेट बुक. ओके, मैंने वह किताब पढ़ ली है. आई हैव रेड डेट बुक. सो अगेन, दिस इज, आई इज वॉट सब्जेक्ट, रेड इज वॉट वर्ब, और वर्ब की कौन सी फॉर्म है? थर्ड फॉर्म है डेट बुक. ओके, सो जब भी यू नो, वह का क्या हो जाएगा इंग्लिश? डेट. हम कोई भी चीज, ठीक है, कोई भी चीज हम हमारे पास है, कोई भी चीज हमारे पास है, और हम पॉइंट आउट करके बोल रहे हैं कि दिस बुक मीन्स व्हाट? यह बुक. ठीक है, हम बोल रहे हैं दिस बुक मतलब यह बुक, जो चीज हमारे बिल्कुल पास रखी हुई है, तो हम उसको बोलेंगे दिस. जो हमसे थोड़ा दूर है, ठीक है, उसको हम बोलेंगे डेट. ठीक है, कोई भी चीज हमारे पास है उसको हम दिस बोलेंगे, जो दूर है उसको बोलेंगे डेट बुक. वी आर फिंगरिंग आउट और पॉइंटिंग आउट टुवर्ड्स द बुक, एंड वी आर सेइंग डेट बुक. आई एम टॉकिंग अबाउट डेट बुक विच इज लिटिल फार अवे फ्रॉम मी, सो आई एम सेइंग डेट बुक. ठीक है, जो आपसे थोड़ा दूर हो चीज उसको हम डेट बोलेंगे, जो हमारे थोड़ा पास हो चीज, ठीक है, उसको हम दिस बोलेंगे. फाइन, नेक्स्ट इज, मैंने यह चॉकलेट पहले भी खाई है, मैंने ये चॉकलेट पहले भी खाई है. मैं चॉकलेट की बात कर रही हूँ, और मैं बोल रही हूँ कि हाँ, ये मैंने चॉकलेट पहले भी खाई है. ठीक है, पास्ट में नहीं खाई है, मतलब अभी खाई है मैंने, अभी कुछ दिन में खाई है, हो सकता है अभी कुछ घंटे पहले खाई हो, अभी जस्ट खाई है. सो मैं उस चीज को बता रही हूँ कि हाँ, मैंने ये चीज पहले भी खाई है, मैं टेस्ट कर चुकी हूँ, बट ये मैं प्रेजेंट टाइम में बता रही हूँ. तो मैं बोलूंगी आई हैव ईटन दिस चॉकलेट बिफोर. ठीक है, आई इज सब्जेक्ट, ईटन इज
वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है? इटिन क्या है? वर्ब की थर्ड फॉर्म है. दिस चॉकलेट बिफोर, सिंपल. सो अब आपको समझ में आ गया होगा कि वर्ब की थर्ड फॉर्म हमेशा हैव के साथ आती है, हेड के साथ भी आती है, इनफैक्ट हैज के साथ भी आती है, ठीक है? तो आपने कोई चीज खाई थी पहले, और बट अभी आप प्रेजेंट टाइम पे बता रहे हो कि हाँ मैंने ये चॉकलेट पहले खाई है, मैंने आइसक्रीम पहले, ये आइसक्रीम मैंने पहले भी खाई है, बट आप अभी प्रेजेंट टाइम में बता रहे हो, ठीक है, कि मैंने चॉकलेट ये पहले खाई है, ये मैंने आइसक्रीम भी पहले खा रखी है. तो आप किसी को बता रहे हो. ऑलराइट, नेक्स्ट इज मैंने आपको माफ कर दिया है. मैंने आपको माफ कर दिया है. ओके, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस माफ? आई मीन हाउ डू वी ट्रांसलेट इन इंग्लिश? हम माफ को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? फॉरगिव, राइट? किसी को माफ करना उसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फॉरगिव. बट अब हमें इसे वर्ब की थर्ड फॉर्म में हम इसे बोलेंगे. दिस इज वर्ब की थर्ड फॉर्म. हम बोलेंगे आई हैव फॉरगिवन यू. आई हैव फॉरगिवन यू. अगेन आई इज सब्जेक्ट, हैव इज व्हाट? हेल्पिंग वर्ब. फॉरगिवन इज वर्ब की थर्ड फॉर्म. यू इज ऑब्जेक्ट. सी, सब्जेक्ट प्लस दिस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, राइट? ये एक सेंटेंस बन गया ना, सिंपल इजी. आई हैव फॉरगिवन यू, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है? मैंने आपको माफ कर दिया है. ऑलराइट, नेक्स्ट इज मैंने आपको पहले देखा है. नाउ आई वांट टू से समवन दैट आई हैव सीन यू बिफोर. मैंने आपको पहले देखा है. नाउ यू अंडरस्टूड हाउ वी कैन यूज दिस वर्ड बिफोर, ठीक है? हम मैंने किसी को पहले देखा है, मैंने कोई चीज पहले खाई हुई है, या मैंने कोई चीज पहले पढ़ी हुई है, तो मैं किस तरीके से बिफोर का यूज करूंगी, ठीक है? किस तरीके से मैं उस वर्ब का यूज करूंगी जब मैं अपनी बात किसी को बता रही हूँ जो काम मैंने पहले कर रखा है. ऑलराइट, सो यहाँ पे आप देखिए, द एग्जांपल इज मैंने आपको पहले देखा है. आई हैव सीन यू बिफोर. आई हैव सीन यू बिफोर. अगेन आई इज सब्जेक्ट, हैव इज हेल्पिंग वर्ब, सीन इज वर्ब थर्ड, ठीक है? वर्ब की थर्ड फॉर्म है सीन. यू इज ऑब्जेक्ट, बिफोर एंड आई इज सब्जेक्ट. गॉट इट? आई हैव सीन यू बिफोर. मैंने आपको पहले देखा है. ओके, नेक्स्ट इज मैंने एक कविता लिखी है. अगेन गेटिंग अ पॉइंट, जब भी हम हैव के साथ, कोई भी हैव के साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा रहे हैं, डेट मीन्स वॉट? हम प्रेजेंट टाइम में उस बारे में बात कर रहे हैं जो हम पहले कर चुके हैं, ठीक है? आपने कोई चीज पहले खाई है, आप बता रहे हो अभी. आपने कोई चीज पहले पढ़ी है, आप बता रहे हो अभी. आपने कोई चीज पहले देखी है, आप जस्ट बता रहे हो. सपोज आपने कोई मूवी देखी है, यू विल से आई हैव वॉच्ड दैट मूवी. आई हैव वॉच्ड That movie, or you can say I have already watched that movie. मैंने movie पहले देख रखी है, ठीक है? So मैंने एक कविता लिखी है. I have written a poem. मैंने वो कविता पहले लिख ली थी, but मैं बता अभी रही हूँ कि I have written a poem. मैंने एक poem लिखी हुई है. So again same, we are following the same procedure. I is subject, have is helping verb, written is third form of verb, right? Poem. Poem is what? Poem क्या है यहाँ पे? I have written a poem. Poem है यहाँ पे noun. क्या है? Noun. मैंने आपको बताया था कि हम nouns have के साथ noun भी आता है. So I have written
अपोयम, मैंने एक कविता लिखी है, बट अगेन यहाँ पे मैंने बोला मैंने एक कविता लिखी है, सो इट्स अंडरस्टूड. यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखा है कि एक कविता, तो इसीलिए पोयम से पहले आ आएगा. नॉट इट? अगर यहाँ पे एक नहीं होता तो भी मैं बोलूंगी मैंने कविता लिखी है. ओके, बट इंग्लिश में मैं इसको बोलूंगी आई हैव रिटन अ पोयम, क्योंकि यहाँ पे मैं रेंडमली एक पोयम की बात कर रही हूँ. ठीक है, सिर्फ एक पोयम की बात कर रही हूँ, जो मैं कोई भी पोयम हो सकती है वो. आई डोंट नो द नेम ऑफ द पोयम, विच पोयम इट इज, आई एक्चुअली डोंट नो. राइट, मैं किसी भी रेंडमली किसी भी पोयम की बात कर रही हूँ, इसीलिए यहाँ पे आ का यूज करेंगे. सो द सेंटेंस वुड बी आई हैव रिटन अ पोयम. ऑलराइट, मूविंग फॉरवर्ड. नेक्स्ट इज, ओके, द इम्पॉर्टेंट डेली यूज सेंटेंसेस. दीज आर दी सेंटेंसेस विच वी एक्चुअली यूज इन आर डे टू डे कॉन्वर्सेशन. ठीक है, हम हिंदी में या अपनी मदर टंग में जो कॉन्वर्सेशन करते हैं उसमें हम इन सेंटेंसेस का यू नो मोस्टली यूज करते हैं. फॉर एन एग्जाम्पल, मैं सहमत हूँ, मैं सहमत हूँ. आई वॉन्ट टू से मैं आपसे सहमत हूँ, मैं सहमत हूँ, सो आई विल से आई अग्री. मैं सहमत हूँ, आई अग्री. ओके, सो दोज हु हैव अटेंडेड द ग्रुप डिस्कशन, आई होप यू नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ग्रुप डिस्कशन. इफ यू हैव सीन हाउ द पीपल आर अटेंडिंग द ग्रुप डिस्कशन, और इफ यू आर द यू वर द पार्ट ऑफ द ग्रुप डिस्कशन, सो यू माइट बी नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ग्रुप डिस्कशन. सो व्हाट हैपेंस इन दी एट द टाइम ऑफ द ग्रुप डिस्कशन, वी एक्चुअली यूज दिस सेंटेंस आई अग्री. सो आई हैव सीन मोस्ट ऑफ द पीपल आर सेइंग आई एम अग्री, आई एम अग्री. सो एम, सपोज इफ यू विल से आई एम अग्री. ठीक है, ग्रुप डिस्कशन होता है सो उसमें काफी बार होता है कि वी एक्चुअली अग्री विद द पॉइंट, वी एक्चुअली अग्री विद द ओपिनियन, द अदर पर्सन इज गिविंग द ओपिनियन. हम उसकी बात से सहमत करते हैं एंड वी वॉन्ट टू से आई अग्री. सो आई हैव सीन मोस्ट ऑफ द पीपल आर सेइंग आई एम अग्री. नो, दिस इज द रॉन्ग इंग्लिश, इनकरेक्ट इंग्लिश. यू विल से आई अग्री, आई कम, यू कैन से आई कंप्लीटली अग्री विद यू, आई कीनली अग्री विद यू, आई टोटली अग्री विद यू, आई अग्री विद यू. ओके, आप ऐसे बोल सकते हो, बट आप ये नहीं बोलोगे आई एम अग्री विद यू, आई एम अग्रींग विद यू. ऑलराइट, सो द करेक्ट इंग्लिश इज व्हाट, आई अग्री विद यू, आई अग्री विद योर पॉइंट, आई अग्री वट एवर यू आर सेइंग, आई कंप्लीटली अग्री. ऑलराइट, नेक्स्ट इज, मैं उससे सहमत हूं, मैं उससे सहमत हूं. ओके, नाउ आई वॉन्ट टू से मैं किसी की बात से कंप्लीटली अग्री करती हूँ, मैं सहमत हूँ. आई विल से आई अग्री विद हिम, और आई अग्री विद यू, और आई अग्री विद हर. ऑलराइट, आई अग्री विद हर, आई अग्री विद देम. ठीक है, आई इज सब्जेक्ट, अग्री इज व्हाट, अग्री, आई अग्री इज वर्ब. जो विद है यहाँ पे ये प्रेपोजिशन है. ठीक है, विद है ये प्रेपोजिशन है. हिम इज व्हाट, ऑब्जेक्ट. हम प्रेपोजिशन या कंजक्शन का यूज तब करते हैं, हम दो क्लॉजेस को इस तरीके से, जो दो क्लॉजेस होते हैं उनको जोड़ने की जब कोशिश करते हैं, वहां पे हम विद का यूज करते हैं. ठीक है, विद, फ्रॉम, टू, इस एंड, इसका इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं जब हमें दो क्लॉजेस, दो ऐसी डिफरेंट बातें होती हैं उनको हमें इस तरीके से ज्वाइन करना होता है, तब हम इस प्रेपोजिशन का यूज करते हैं. ऑलराइट, सो आई विल से आई अग्री विद हिम, आई अग्री विद यू, आई अग्री विद देम, आई अग्री विद हर. ऑलराइट, नेक्स्ट इज, मैं आपसे सहमत नहीं हूं. नाउ यू वॉन्ट टू से मैं आपसे सहमत नहीं हूं.
मैं आपसे सहमत नहीं हूं. ठीक है, सो वी विल से आई डोंट अग्री विद यू. आई डोंट अग्री विद यू, मैं आपसे सहमत नहीं हूं. ऑलराइट, सो यहाँ पे आई क्या है, सब्जेक्ट है, डोंट नेगेटिव फॉर्म में आ गया. अग्री क्या है, वर्ब है और विद प्रपोजिशन है. और यू क्या है, ऑब्जेक्ट. आई डोंट अग्री विद यू. नेक्स्ट इज, मुझे आशा है कि तुम समझ गए होगे. मुझे आशा है कि तुम समझ गए होगे. सो सिंपली आई विल से आई होप यू अंडरस्टैंड. आई होप यू अंडरस्टैंड. बट अगर यही मैं पास्ट में, अगर यही पास्ट टेंस में कहूं, अगर मुझे बोलना हो पास्ट टेंस में, सो आई विल से आई होप यू अंडरस्टूड. आई होप यू अंडरस्टूड, आप समझ गए हैं. ठीक है, मैं पास्ट की अगर बात करूं, मैं बोलूं कि आप समझ गए हैं, मुझे आशा है कि आप समझ चुके हैं, आप समझ गए हैं. सो आई विल से आई होप यू अंडरस्टूड. आई होप यू अंडरस्टूड, राइट. मैं बोलती हूँ ना यू अंडरस्टूड, आई होप यू अंडरस्टूड, आप समझ गए हो. ठीक है, बट यहाँ पे बात कर रहे हैं, मुझे आशा है कि तुम समझ गए होगे, तुम्हें समझ में आ गया होगा, तुम समझ गए होगे. ठीक, इसीलिए हम यहाँ पे अंडरस्टैंड का यूज करेंगे. आई होप यू अंडरस्टैंड. ऑलराइट, नेक्स्ट इज, मुझे आशा है कि अब आप मुझे समझ गए होंगे. ओके, सो वी विल से आई होप यू अंडरस्टैंड मी नाउ. है ना, हमने यहाँ पे एक नया वर्ड ऐड कर दिया, आई होप यू अंडरस्टैंड मी नाउ. ठीक है, आई यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, मी इज ऑब्जेक्ट. ऑलराइट, सो आई होप यू अंडरस्टैंड मी नाउ, आप मुझे समझ गए होंगे. मुझे आशा है कि अब आप मुझे समझ गए होंगे. ठीक है, सो यहाँ पे एक तरीके से हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं कि मैं ऐसा सोच रही हूं कि वो पर्सन मुझे समझ गया होगा. ठीक है, मैं या समझ जाएंगे या समझ गए होंगे, मैं ये फ्यूचर में खुद सोच रही हूँ.